दोस्तों एक बार भीम के घर में एक बंदर आ जाता है और भीम की बहन की माला उठाता है और भीम को दिखाकर चिढ़ाता है और हंस के वहाँ से भाग जाता है। भीम उसका पीछा तो करता है लेकिन बंदर पेड़ पे चढ़ जाता है और पेड़ के ऊपर चढ़ने के बाद भीम की बेइज्जती करने लगता है और उसको जीभ दिखाकर चिढ़ाता भी है और उसको पूंछ भी दिखाता है और भीम के ऊपर खूब ज्यादा हंसता है। फिर भीम भी अपनी जादुई शक्ति से पेड़ पे चढ़ जाता है। बंदर भीम को पेड़ पे देखकर डर जाता है। फिर जिस पेड़ की टहनी पर बंदर बैठा होता है भीम भैया उसको तोड़ के फेंक देते हैं। बंदर के हाथ से माला छूट जाती है। फिर भीम अपनी बहन की माला उससे ले लेते हैं। दोस्तों भीम भैया के लिए 1 लाइक तो बनता है। भीम भैया ने तो बंदर से अपना सामान वापस ले लिया, लेकिन बंदर अगर आपका कोई सामान लेके भाग जाए तो आप उससे कैसे वापस लोगे, कमेंट में जरूर बताना। और ऐसे ही अच्छी अच्छी मजेदार वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।